वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर आमिर एंड आज की वीडियो में मैं आप लोगों को हार्ट साउंड्स के बारे में कुछ बताना चाहता हूं कि हार्ट में जो है कौन कौन से साउंड्स होते हैं और ये साउंड्स जो है ये क्यों होते हैं। तो हार्ट में तकरीबन 4 टाइप्स ऑफ साउंड होते हैं, ठीक है जी। तो इसमें इम्पोर्टेंट जो है वो 2 हार्ट साउंड हैं, लब एंड डब। ये 2 इम्पोर्टेंट हार्ट साउंड्स हैं। इसके अलावा ये जो तीसरा हार्ट साउंड और चौथा हार्ट साउंड है, ये तीसरा हार्ट साउंड जो है ये तो बच्चों में होता है एंड एडल्ट में कब होगा, जब ये पैथोलॉजिकल कंडीशन जब बन जाती है। इसी तरह 4 हार्ट साउंड भी हैं, ये नॉर्मल प्रेजेंट नहीं होता, पैथोलॉजिकल कंडीशन में ये हार्ड होता है, ठीक है जी। नाउ पहला हार्ट साउंड जो है, फर्स्ट हार्ट साउंड इज़ लब। तो ये जो लब होता है इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, इसकी फ्रीक्वेंसी कम है लेकिन ये लॉन्ग लास्टिंग है, इसका टाइम ज़्यादा होता है। लब इस तरह से इसकी फ्रीक्वेंसी थोड़ी कम है लेकिन इसका टाइम ड्यूरेशन सेकेंड हार्ट साउंड से ज़्यादा है। एंड जो पहला हार्ट साउंड है ये क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व की वजह से ये साउंड जो है ये पैदा होता है। एंड नाउ किस तरह, मतलब जब हार्ट जो है ये ड्यूरिंग सिस्टली में होता है, वेंट्रिकल सिस्टली में होता है, तो जब वेंट्रिकल कंट्रैक्ट होते हैं तो ब्लड जो है ये चाहता है कि वो दोबारा एट्रियम में चले जाए। जैसे ही वो ब्लड जो है फ्लो करता है एट्रियम में जाता है तो यह वाल्व जो है वो इस तरह होता है, तो पीछे से अगर इस पर प्रेशर बनता है ब्लड का तो ये जो है वाल्व को क्लोज करता है। तो लिहाजा फर्स्ट हार्ट साउंड इज़ हर्ड ड्यूरिंग isometric contraction which is one of the phase of the ventricle systole। इसी तरह सेकेंड हार्ट साउंड जो है वो ड्यू टू द क्लोजर ऑफ सेमी-लूनर वाल्व। आप लोगों को पता है कि सेमी-लूनर वाल्व जो है इसमें आयोटिक वाल्व एंड पल्मोनरी वाल्व आते हैं। सेम केस है, नाउ हार्ट जो है ये वेंट्रिकल रिलैक्सेशन, जब वेंट्रिकल जो है वो रिलैक्स होते ही डायस्टली में जब हार्ट आता है तो फर्स्ट फेज जो है वो आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन है, जिसमें प्रेशर जो है वो कम होता है, ब्लड चाहता है कि वो दोबारा वेंट्रिकल्स की तरफ चला जाए, क्योंकि वेंट्रिकल में ब्लड कम होता है, आयोटा में ज़्यादा होता है। तो आयोटा से जब ब्लड पुश करता है वेंट्रिकल्स में आता है तो वो पीछे से प्रेशर डालते हैं इस आयोटिक वाल्व पे या पल्मोनरी वाल्व पे, तो वो उसको क्लोज करता है। जैसे ही वो क्लोज होता है तो हार्ट में जो है डब साउंड क्रिएट करता है, जो कि सेकेंड हार्ट साउंड है। ये जो है शॉर्ट लास्टिंग है लेकिन हाई पिच्ड साउंड है। इसको आप याद किस तरह रखोगे, इसको याद करने का तरीका ये है कि जिस तरह फॉर एग्ज़ाम्पल किसी को अगर प्रपोज़ करता है ना कोई बंदा, तो कहता है कि विल यू मैरी मी, तो ये जो स्टेटमेंट है वो क्या है, वो बड़ा है, विल यू मैरी मी। उस तरफ से आवाज़ आएगी, आंसर क्या होगा, यस। तो यस जो है ये शॉर्ट है लेकिन हाई पिच है। तो इसी तरह सेकेंड हार्ट साउंड जो है वो शॉर्ट है, शॉर्ट लास्टिंग है लेकिन हाई पिच्ड है। इसको याद करने का इस तरह एक तरीका है, आप लोग याद कर सकते हो। नाउ अब थर्ड हार्ट साउंड जो है ये क्यों होता है। थर्ड हार्ट साउंड जब वेंट्रिकल जो है ये फिल होते हैं ना, तो जो पहला फेज होता है जिसमें मतलब एक बार ओपन होता है तो ब्लड जो है वो बहुत तेज़ी के साथ जो है ये वेंट्रिकल्स में आते हैं, तो इस तेज़ी की वजह से जो है ये ब्लड जो है उसमें वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होते हैं। तो इस वाइब्रेशंस की वजह से जो है थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। एंड फोर्थ हार्ट साउंड जो है ये एट्रियल कंट्रैक्शन की वजह से ये होता है। तो उम्मीद है कुछ ना कुछ हार्ट साउंड के बारे में आप लोगों को पता चला होगा। तो इंशाल्लाह मिलते रहेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त है।